नमस्कार दोस्तों। आज हम रिव्यू करेंगे ऑगमेंटिन ड्यू सिरप एंड ऑगमेंटिन डीडीएस सिरप। ये दोनों सिरप बच्चों के लिए यूज होता है। बच्चों को अगर कफ है या फिर खांसी है या फिर ओटाइटिस है या फिर सर्दी है तो उसे ट्रीट करने के लिए यूज होता है, या फिर कोई इन्फेक्शन हो गया है बच्चों को तो उससे ट्रीट करने के लिए यूज होता है ऑगमेंटिन ड्यू सिरप एंड डीडीएस सिरप। ठीक है, तो ये हमारे पास यहाँ पे देख सकते हैं ऑगमेंटिन ड्यू सिरप जो ग्लेक्सोजीएस के कंपनी बनाता है, और ये है ऑगमेंटिन डीडीएस सिरप। ठीक है, ये ड्राई सिरप है दोनों। तो इसका डोज क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है, इसे किस तरह से बनाना है और इसका यूज क्या है वो हम बारी बारी जानते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम ऑगमेंटिन ड्यू सिरप पर निकाल के देखते हैं। तो कुछ इस तरह का आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कांच की बोतल में आता है और ये ड्राई पाउडर इस तरह से रहता है। और इसकी प्राइस हम यहाँ पे देखें तो 56 रुपीज़ है। और अगर हम इसके कंपोजिशन की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें दो दवाइयाँ है, अमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लाउलिनेट। तो इसमें जो अमोक्सिसिलिन है वो 200 mg में डाला गया है, और जो पोटेशियम क्लाउलिनेट है वो 28.5 mg में डाला गया है। इसका टोटल होता है 228.5 mg। ठीक है, और ये जो डीडीएस सिरप है, ऑगमेंटिन डीडीएस सिरप, उसमें जो अमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लाउलिनेट, इसका जो डोज है वो है 457 mg, यानी कि डबल है। ऑगमेंटिन डीओ सिरप से डबल है, उसमें 228.5 है और इसमें है 457 mg 5 ml में। ठीक है, तो ये फर्क है दोनों सिरप में। ये हाई डोज है, डबल डोज है अमोक्सिसिलिन जो ऑगमेंटिन डीडीएस सिरप है। ठीक है, हम इसकी प्राइस देखें तो ऑगमेंटिन डीडीएस सिरप की प्राइस है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 130 रुपीज़ है। ये ऑगमेंटिन डीडीएस सिरप की प्राइस है, और इसके साथ में एक स्टेराइल वाटर भी आता है जो वाटर फॉर इंजेक्शन है ऑगमेंटिन डीडीएस सिरप के साथ में। ठीक है, तो अब हमें इसे किस तरह से बनाना है तो ये हम देखें तो यहाँ पे आप जो सिरप देख सकते हैं ऑगमेंटिन डीडीएस सिरप, यहाँ पे एक निशान है यहाँ पे इस तरह का। तो इस निशान तक हमें, ये जो मार्क है इस मार्क तक हमें ये वाटर फॉर इंजेक्शन है ऐड कर देना है इस सिरप में। ज़्यादा नहीं करना है, सिर्फ इस मार्क तक ही इसे ऐड करना है, और उसके बाद इसे हिलाने के बाद ही बच्चों को पिलाना है। ठीक है, दोनों सिरप। और जो ऑगमेंटिन जो ड्यू सिरप है, ऑगमेंटिन ड्यू सिरप में वाटर फॉर इंजेक्शन नहीं दिया है, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि आपको पानी को गर्म करना है, उसके बाद पानी को ठंडा करना है, और उसके बाद आप इस निशान तक ऑगमेंटिन ड्यू सिरप में ऐड कर दे। इसके बाद आप इसे हिलाने के बाद बच्चों को दे सकते हैं। ठीक है, अब हम जानते हैं इसका सही डोसेज क्या है। तो जो ऑगमेंटिन ड्यू सिरप है इसमें 228.5 mg 5 ml में दवाइयाँ है। ठीक है, तो 1 से 2 साल के बच्चे को कितना देना चाहिए, ये ऑगमेंटिन जो अमोक्सिसिलिन क्लाउलिनेट का डोज है वो है 15 से 30 मिलीग्राम पर केजी, यानी कि अगर 1 किलो का बच्चा है तो उसे 15 से 30 मिलीग्राम दिन में 3 बार देना है। ठीक है, तो आप अंदाजा लगाए कि 1 से 2 साल के बच्चे होते हैं, उसका वेट तकरीबन 5 से 6 किलो तक होता है, तो उसका डोज है 2.5 ml दिन में 3 बार देना है, और ये आपको लगातार 3 से 5 दिन तक कंटिन्यू करना है। ठीक है, तभी जाके जो इन्फेक्शन है, जो सर्दी है, खांसी है या फिर वो इन्फेक्शन है, तो वो क्लियर होगा। ठीक है, ये 1 से 2 साल के बच्चे के लिए। और जो 2 से 4 साल के लड़के हैं उसको ऑगमेंटिन ड्यू सिरप कितना देना है, खास ध्यान रखना, मैं ड्यू सिरप की बात कर रहा हूँ, डीडीएस सिरप की नहीं। डीडीएस में जो डोज है वो डबल हो जाता है। ठीक है, तो ऑगमेंटिन ड्यू सिरप 2 से 4 साल के बच्चे को 5 ml दिन में देना है, सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम देना है। ठीक है, और वो भी 3 से 5 दिन तक देना है, जब तक इन्फेक्शन पूरी तरह से क्लियर ना हो जाए। ठीक है, तो और ये जो अमोक्सिसिलिन का डोज हमने बोला कि 15 से 30 मिलीग्राम केजी, 15 से 30 मिलीग्राम पर केजी, मतलब वेट के हिसाब से देना है। आप भी अपने हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं। ये सिर्फ जानकारी दे रहा हूँ, लेकिन आपको जो डॉक्टर जो डोज बताए वही देना है, वो मैंने बताया उस तरह का ही होगा। ठीक है, अब हम इसकी साइड इफेक्ट की बात करें तो अमोक्सिसिलिन
की जो साइड इफेक्ट है वो है नोजिया, वोमिटिंग या फिर डायरिया। ठीक है, ये कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। और इसमें जो सबसे कॉमन साइड इफेक्ट वो है डायरिया। अगर आपके बच्चों को ऑगमेंटिन डीओ सिरप या डीडीएस सिरप दे रहे हो तो आप मार्क कर सकते हो कि 2-3 बाद उसे डायरिया हो जाए। तो अगर ऐसा कुछ हो तो अपने डॉक्टर को तुरंत संपर्क कीजिए। ठीक है, अब हम जानते हैं किस तरह से काम करता है। तो इसमें जो अमोक्सिसिलिन जो दवाई है वो एक एंटीबैक्टीरियल है। और बैक्टीरिया को किस तरह से किल करता है, जो बैक्टीरिया होता है उसके बाहर की साइड में एक प्रोटेक्टिव कवर बनाता है। ठीक है, जिसकी वजह से वो जिंदा रहता है। तो जो अमोक्सिसिलिन है वो कवर बनने नहीं देता है, प्रोटेक्टिव कवर, तो उसकी वजह से बैक्टीरिया सर्वाइव नहीं कर पाता है और उसकी डेथ हो जाती है। ठीक है, और उसके बाद जो क्लाउलिनिक एसिड है वो क्या करता है, वो अमोक्सिसिलिन की जो इफेक्ट है, उसकी जो असर है उसे बढ़ाता है, तेज बनाता है और उसकी वजह से बैक्टीरिया को किल करता है। और जो हमें रेजिस्टेंस आ जाता है, यानी कि अब अगर आप अमोक्सिसिलिन 3 या 4 बार या कंटिन्यूअसली 1-2 महीने तक यूज करते हो, बार बार यूज करते हो, तो वो इफेक्ट करता नहीं है, बैक्टीरिया को किल नहीं कर पाता है। तो उसकी वजह से जो क्लाउलिनेट है वो उस रेजिस्टेंस में हेल्प करता है और वो दोनों साथ में मिलकर बैक्टीरिया को किल करते हैं। ठीक है, तो ये इसका यूज है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। तो दोस्तों ये थी जानकारी अमोक्सिसिलिन, जो ऑगमेंटिन डीओ सिरप एंड ऑगमेंटिन टीडीएस सिरप पर की। ठीक है, ये किस तरह से काम करता है, इसका डोज, इसका यूज, इसका प्राइस और इसे किस तरह से बनाना है। ठीक है, हाउ टू मेक ऑगमेंटिन सिरप। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट में हमें पूछ सकते हैं। जय हिंद, वंदे।